गाइस, दुनिया का सबसे बड़ा ट्रक बेलाज 75-710। इस ट्रक को बेलारूस की कंपनी बेलाज ने बनाया था। इस ट्रक का वजन 810 टन है। यह ट्रक बड़ी आसानी से 500 टन तक का वजन उठाने में सक्षम है। यह ट्रक इतना बड़ा है कि 2 वे रोड पर यह अकेला ही चल सकता है। ये ट्रक इतना बड़ा होने की वजह से 70 किलोमीटर प्रति घंटे की स्पीड से दौड़ सकता है। इस ट्रक के ऊपरी हिस्से पर एक बड़े घर के टेरेस जैसा बनाया गया है, जहाँ पर खड़े होकर आप आसपास के इलाके का पूरा निरीक्षण कर सकते हैं।